हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आप आज आप लोग के लिए छोटा सा मतलब है ना, एक छोटा सा एक वीडियो लेकर आ रहा हूँ। ये जो यहाँ का जो वाटरफॉल्स है, बागथंग फॉल्स करके, वो आपको छोटा सा ना एक लगभग आपका कितना 2 से 3 मिनट का ना हल्का सा वीडियो ले रहा हूँ। तो आप लोग देखिए ना, देखिए जो वाटरफॉल्स है बागथंग वाटरफॉल्स का, ये आपको दिखा रहा हूँ। ये ऐसा कुछ है, ये यहाँ पे पहले लिखा हुआ है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन करके, और इसका बगल में ये वाटरफॉल्स, ये रहा वाटरफॉल्स, ये है वाटरफॉल्स, बागथंग वाटरफॉल्स बोलते इसको। ये रहा बागथंग वाटरफॉल्स। आप लोग चाहे तो यहाँ पे जिपलाइन भी कर सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है जिपलाइन भी कर सकते हैं। वहाँ पे है ना, इस तरफ है जिपलाइन भी है, जिपलाइन कर सकते हैं ऐसा करके। और बाकी इधर ये सब कुछ इस तरह है वाटरफॉल, एकदम नेचुरल है ये वाटरफॉल, ये एकदम नेचुरल वाटरफॉल्स है। ये देख लीजिए, ये फर्स्ट है, ऐसा कुछ ऐसा है वाटरफॉल्स है। ये कुछ इस तरह है वाटरफॉल, इस तरह से। मेरा पीछे जो देख रहा है ना, ये वाटरफॉल बागथंग वाटरफॉल। लगभग ये आपका सिटी है ना, गैंगटॉक से है ना, लगभग गैंगटॉक से लगभग 3 किलोमीटर पड़ेगा। ये जो आप लोग वाटरफॉल देखने आने से, ये जो गैंगटॉक का जो मेन सिटी है, सिटी से लगभग 3 किलोमीटर पड़ेगा यहाँ पहुँचने में। तो आप लोग देख सकते हैं, इस तरह है वाटरफॉल। और उस तरफ कुछ इस तरह देखिएगा नज़ारा, ये इस तरह है, ऐसा है वहाँ है ना, इस तरह है, ऐसा है, इस तरह आप लोग देख रहा होगा मेरे पीछे, इस तरह है देख रहा होगा। ये रहा वाटरफॉल, बागथंग वाटरफॉल्स को देखते, बागथंग वाटरफॉल्स होता है, आप देख सकते हैं इस तरह में। ये देख लीजिए वाटरफॉल कुछ इस तरह, ऐसा ब्रिज बना हुआ है, अब ब्रिज के उस पार ऐसा देख सकते हैं। ये रहा वाटरफॉल ऐसा है ना, ये कुछ इस तरह है वाटर। अब ये सुबह का टाइम है ना, तो अभी तो इतना अभी गेस्ट नहीं है, सुबह का टाइम है तो अभी गेस्ट नहीं। अभी थोड़ी देर में थोड़ा स्टार्ट होगा, लगभग 9-10 के बाद थोड़ा सा भीड़ भाड़ स्टार्ट होगा। तो अभी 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 थोड़ा खाली सा पड़ा हुआ है, तो ऐसा है। यहाँ भी है जिप लाइन, आप लोग कर सकते हैं यहाँ। अभी यहाँ पे रस्सी नहीं लगा है, ऊपर से है ना इस तरह ऐसा करके रस्सी लगाएगा, फिर वहाँ से इधर जिप लाइन होगा। ये जो आपने देख रहा होगा यहाँ पे जिप लाइन इस तरह होता है। 100 रुपये लेते हैं अगर आप लोग जिप लाइन करने से, बाद इधर आके ना घूमने आने से ना। तो कुछ इस तरह है, कुछ इस तरह है, देख लीजिए। और यहाँ पे कुछ इस तरह है व्यू। और ये मतलब एकदम, ये जो वाटरफॉल्स है बिल्कुल रोड के पास ही है, रोड के सामने, मतलब ये राइट साइड में है एकदम वाटरफॉल्स ना, इस तरह ये रहा ये वाटरफॉल ऐसा करके है। तो कुछ इस तरह है वाटरफॉल वाटरफॉल्स करके। तो आगे कुछ इस तरह नज़र देखेगा, ये रहा इस तरह। तो ठीक है, तो आज का छोटा सा ब्लॉग बना दिया ना, तो आज इतना ही तक मैं समाप्त करता हूँ। बाकी आप लोग को वीडियो अच्छा लगा था ना, छोटा सा लगभग 2-3 मिनट का था। तो बाकी आप लोग को अच्छा लगा तो मेरा चैनल को है ना सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर लीजिए। और चलो ठीक है, बाय बाय। आप लोग खुश रहे और एकदम हैप्पी लाइफ रहिए।